So guys, today we are going to talk about that. That is amazing thing, I would say, you know. There are various uses of that. Various uses. But here we are going to talk about only one use. And here this that is nothing but a relative. Relative. Turn your audio off. Rahul. Relative pronoun. Now, since it is a relative pronoun, it means you have to put that here, and just on the right hand side of that you have to put a subject, isn't it? Subject. Yes, sir. And a verb. You can also put that plus no subject. You can put only verb. It could be any verb. It could be helping verb. It could be main verb as per the tense. And here the meaning of that. Meaning of that is, it gives the meaning of who. It gives the same meaning as which. And the meaning of whom. One that is useful for three different situations: who, which, and whom. Now, how to use, when to use, let's talk about. So now, uses. The very first use, it says, let's say there is a human being. So for human being, you always use who and whom, isn't it? Yes, sir. There is animal or which. Anything. Which. Use which. Which. But here the situation comes. Turn your audio off. Human being plus animal. Then human that. Now let me speak. Turn your audio. Let me speak. Human being has this relative pronoun. Animal has this relative pronoun. And we are using both human being plus animal. So we are not supposed to put who and which both together. We cannot. So we have been given one particular relative pronoun, that. Now, if we have human being, and instead of any animal, if we have anything such as computer, pen, mobile, still we are going to use that. Let's see this example. I mean, the example related to this particular situation. If I say, Mohini, now I'm changing the name. Always I say Monica, Monica. And Sonu Chintu, I am saying Mohini. Mohini or uska dog, jo roz us park mein jaate hain, aaj nahi gaye hain. The extra information is रो जो रोज उस पार्क में जाते हैं, isn't it? This is the extra information. Yes, sir. And this information is not only about Mohini or not only about dog. It is about both of them, isn't it? See? Yes, sir. Plus dog. Mohini is human being. Dog is an animal. Animal. So now when you change this sentence into English, you say Mohini and her dog that go to now go to park. So go because of they are so that go to park daily go. Didn't go. But why go?
that sir go plural sir because there are two subjects plural. Because there are two subjects sir, in that sir mujhe lag raha na two subject in the sentence that's why we use okay. Like daily routine. But don't you get the feeling that that always denotes singular thing? So I should go with goes. Yes, sir. Yes, sir. Don't yes, sir. Goes over. But that here. But sir, we are talking about Mohini and her dog. Hmm? Here, that is working as a plural. But we always say. That boy is coming, don't we say? Sir, एक लड़की की बात रहे, that वह लड़का आ रहा है. Here, that is. We always say that is good. Integrating for one. We always say sir, that. Sir, because we are talking about subjects, not conjunction. Is there any one of you who has this confusion that is always singular? Why he is saying go here? Is there anyone in this? Patch? Sir, according to her dog, can we use goes? But only dog is going, or she also goes? Mohini is also going, but they can we go. Use goes according to only this dog? It means we are talking about dog. There are two subjects. If according to dog, if I put that, it means there is no need of Mohini here. Yes, sir. This is the wastage. Now, why did we say Mohini? Because we are giving here information not only about the dog, it is about Mohini and her dog. They both go. Yeah. If a I human want one animal. No sir, her dog because of it is possessive. She also going. Mohini also. Suppose I want to only represent this dog, then why I'm putting Mohini here? If only dog goes, then put dog, put that, and put goes. There is no problem at all. So I deliberately asked you this question so that there should not be any confusing thinking that always takes similar verb. Here we are not talking about any kind of this, that, you know, this boy, that girl. We are talking yes, about sir. That which yes, is a sir. Conjunction, and this, that is representing two subjects, dog yes, and Mohini. Right, sir. So since we have two subjects here, which are called yes, plural, sir. So we have to use plural verb. Go. So we cannot use goes. And if you are saying that, how about putting only dog? Then why we are putting Mohini here? I don't know. If we have to talk about only dog, and if there is only dog, we can use which also? Why that? Isn't it? Yes, sir. Yes. Now is it clear? Clear to you? Yes, sir. Okay. So Mohini and her dog that go to park daily. आज नहीं गए हैं. Didn't go to park today. Didn't go to that park. Okay, we can say didn't also. We can say didn't go to park today. We can also say present perfect tense. You know. Have not gone to park today. It is okay. Fine. If you are using present perfect, so have not or has not? What should I say? Have not. Okay. Fine. Nisha or Haruska? Haruska kya? Billa. Nisha aur uski cat. Billi. Jo bahut khush lagte hain, aaj dukhi hain. Nisha and her cat seems to be happy. Is that today? Okay, one person can speak. Sorry. Then Nisha and her cat that seem to be happy every day are sad today. So Nisha and her cat that seem to be happy. In this batch,
everybody seems to be convinced except Meera ji. Meera ji is not convinced with this, that. No, sir, I'm convinced. He wants, you know, singular verb with that. But how can I do, Meera ji? It's not possible. No, sir. Actually, I was thinking about those. But those is not a relative pronoun. So yeah. That's why. That is looking like singular. So I heard first time, maybe. Yes. And that's why I put this question also. So that I know sometimes it happens. People have this question in their heart, but they are not able to ask. Just thinking, what would I say, you know? But yes. That's the reason I put this question. And in newspaper, sometimes, you know, you will be surprised. Sometimes it happens like that R. And some people get confused. Huh? How could it be that R? That always takes is. How could it be that R? So that R is here. Two subjects are there. This is the mediator, relative pronoun, you know, bridge. That's fine. Yes, okay, sir. Turn your audio off, guys. Now see the drama. The good drama. Turn your audio off. So Nisha and her cat. And her cat. Jo bahut khush lagte hain. That. Usually. Lagte hain matlab look. That look. Bahut khush. Very. Happy. Happy. Aaj dukhi hain. Aar. Saturday. Sad today. Now the extra information is that look very happy. This is the extra information. Sir, can we use the seem to be very happy? Yes, we can. Now, turn your audio. So Nisha and her cat that look very happy are sad today. Now, do you also feel that before are, can I say they or those? No, sir. Because we have already mentioned Nisha and her cat. Nisha and cat. Yeah. So, never put here extra pronoun ki wo log Nisha aur uski billi jo roj khush hote hain. Aaj wo udaas hai. Wo. Don't say wo. There is nothing like wo here. This is the sentence, Nisha and her cat are sad. And this is the extra information, kebab mein haddi. Yes, sir. Yes. Fine. Now, let's take one more example of it. If I say, Afroza. Aho ji. Afroza or? It is from Kashmir, na? Unke apples. Okay. Afroza or unke apples. Okay. Jo lal hai. Jo lal hai. Okay. Now next sentence. आज उसने खाया नहीं है. Frozen. There is human being also. How can somebody eat a frozen? We are talking about both. Frozen and her apples that are red. अरे रुको. आगे. Yes, sir, what to add? Frozen और उनके apples जो लाल हैं. वो. आज पीले क्यों हैं? वो सिर्फ कश्मीर में पाए जाते हैं. कश्मीर में पाए जाते हैं. अब तो ठीक है. I just like, just for fun, I have written this sentence. Yes, sir. Let's try this out. Afroza. Yes, Afroza and apples that are red. Are apples. Are apples. That are. That are. Red. Are apples. Isn't it? Yes, sir. That are red. Only in Kashmir. That are red. Are found only in Kashmir. That are red. Are found only. Guys, I'm telling you, turn your audio off and let me say something, guys. See, Afroza and her apples that are red are only found in Kashmir. You, the guys, will be mad
seeing that, oh my god, 2 hour, you know, some of you cannot digest this, but this is the fact and this is the correct sentence. This is the power of clause. It will force you to think that what is going on, yaar? 2 hour. First you will not digest that is with R, that R, you have never heard that R. Now you started digesting this, suddenly 1 hour and one more R came. So now can any one of you tell me which R is this for and which R is this for? Second R is predicate of approach and her apples. So first R is for? First, first the subject. For that. First so second is for one that. Is second one is passive. Second R is in predicate part. दो बार हो गया सर. R के बाद नहीं only लगना चाहिए था. R only found in Kashmir. इन दो बार हो गया तो ओके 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 इन इज टू टाइम्स ओके आर फाउंड ओनली इन ये नाउ इट इज ओके सारिका वांट्स ओनली टू बी हियर यू वांट दैट आई शुड पुट ओनली हियर है यस सर ओनली इन कश्मीर कैन यू टेल वन सेंटेंस सर देयर इज अ रीजन व्हाई आई हैव पुट ओनली हियर Because I am going to put some stress on Kashmir. Yes. Only Kashmir. That's the reason I have put here. Yes, sir. Only जिसके जितना करीब रहेगा ना उस पर दबाव बनाएगा ना. So now is it justified that why 2 R have been used here? Yes, sir. Anybody? Next information. Anybody is in dilemma seeing this? No, sir. Oh, sir. If you are, let me know. If you don't accept this, if you don't like this, if you think yaar main bolungi log mujhe kahenge do bar r lagaya to ho sakta aapke mohalle mein people don't know, but this is the fact. Ab sirf isliye ki aapke mohalle mein log aapka mazak na banaye, aapki wahwahi kare, angrezi to apna rasta nahi badal sakta na. English is English, whether you like it or not. So this is the correct. If you don't like this, use different ways. Tukde mein baat karo. Why clause? Tukde mein baat karo. You have options, na? Kyun sabko ek saath leke chalna? Why joint family? Jao nuclear mein. Nuclear mein maza hai. Enjoy karo. Yeah. Sir, nuclear family mein, if I want to speak, then I should use which or whom? न्यूक्लियर में बोल, अगर आपको ये तरीका चाहिए तो हाउ विल यू यूज न्यूक्लियर फैमिली का? ये तो अकेला बोलो ना कि अफरोजा को अलग लाल करो, एप्पल्स को अलग लाल करो. अच्छा मैं बनाऊं चंदन सर और उनके आम के बगीचे जो मैंने वीडियो पे देखे बहुत खूबसूरत लगे, अब बनाई. ओके फाइन. सो माय टीचर. Excuse me, sir. I have a question. Go ahead. Can't we make this sentence like this? Afroza and her red apple. Why we are using that? Are found only in Kashmir. Yes, you can use. No issue. That is called no. I'm teaching here clause, so I wanted to create something which can give how clauses are used. I have so many options. You can also use here. Afroza and her red apples. So it gives me that Afroza is not red, only her apples are red. Apple is red. And here what I want to show? Both are red. So the first difference you can see. Let's say if I say Sonu aur uska mobile, जो दोनों क्लीन दिखते हैं आज गंदे दिख रहे हैं. इफ आई हैव टू स्पीक इन दिस वे, हाउ विल आई ट्रांसलेट?
Sonu and his mobile that look clean daily, untidy today. Aren't clean today. अगर कोई साफ दिख रहा है या दिखता है वो लुक हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है. सोनू एंड हिज मोबाइल दैट लुक क्लीन टुडे. लुक डर्टी टुडे. डेली लुक सो डर्टी टुडे. आज बहुत गंदे दिख रहे हैं. आप यहाँ आर लुकिंग लगा सकते हो स्पोकन में, बट चूंकि मैं लिख रहा हूँ ना तो मैं थोड़ा ग्रामर फॉलो करके लिख रहा हूँ. सपोज देर इज अ गर्ल. ये तो शायद आपको पता होगा. इफ देर इज अ गर्ल और वो लड़की आपको बहुत खूबसूरत लग रही है तो आप दो सेंटेंसेस है. हे यू आर लुकिंग सो ब्यूटीफुल. हे यू लुक सो ब्यूटीफुल. तो ग्रामर कहता है आई एन जी को हटा दो. क्या बोलना है? यू लुक सो ब्यूटीफुल. ठीक है. लेकिन आम जिंदगी में अब जैसे निशा अपने दोस्तों में थोड़ी बोलती हो यू लुक इट वाओ यू आर लुकिंग गॉर्जियस, वैसे बोलती होगी. यू लुक गॉर्जियस प्रेजेंट कंटीन्यूअस यूज करती होगी. बट ग्रामेटिकली गलत है, बट चलता है. बट मैं यहाँ लिख रहा हूँ, मैं टीचर हूँ तो मैं सही लिखूँ. पता चला कोई कॉमेंट कर रहा है टीचर हो कि खुद ही गलत लिख रहा है, इसलिए मैं सही लिख रहा हूँ. जैसे अगर मैं समझ रहा हूँ तो आई अंडरस्टैंड क्या आई एम अंडरस्टैंडिंग. अगर आपका मन करेगा आई एम अंडरस्टैंडिंग तो गलत है ग्रामेटिकली, है ना. वैसे yes, अगर ये लड़की बोले यार मैं कैसी लग रही हूँ, अब दो ऑप्शन है, हाउ एम आई लुकिंग या हाउ डू आई लुक. तो करेक्ट है हाउ डू आई लुक. लेकिन आप फॉलो करोगे रहा रही को, बोलोगे नहीं हाउ एम आई लुकिंग, तो फिर आपकी मर्जी. आप तो कुछ भी कर सकते हो ना, लेकिन आप अंग्रेजी को नहीं बदल सकते ना. अंग्रेजी आपको बदलेगा या आप गलत बोलोगे, दो ही चीज हो सकती. नो नो सर, वी विल करेक्ट फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स. तो ये है तरीका. अब रही बात लाइक ताजिया लिव्स इन अ फॉरेन कंट्री एंड शी इज सेइंग कि ये क्या तामझाम, ऐसा बोलना जरूरी है? शॉर्टकट नहीं है. ऑफकोर्स शॉर्टकट होता है, बट हम यहाँ लॉन्ग कट सीखने आए ना. फिलहाल ये बैच किस लिए, शॉर्टकट के लिए लॉन्ग कट के लिए? लॉन्ग कट के लिए. हम यहाँ सीखने ही आए हैं कि इस तरह से ताम झाम सीखने आए हैं? वी आर हेयर फॉर डेकोरेशन, वी आर हेयर फॉर क्लॉजेज. तो करना तो पड़ेगा ना. दूर वेव से जाएंगे, ग्रीन टनल देख के जाएंगे. इसलिए वंस अगेन आई एम सेइंग ये बैच अभी कुछ दिन थ्योरी होगा. इस बैच में उन्हीं लोगों का स्वागत है जिनको ये चैप्टर और ये तरीका चाहिए. जबरदस्ती दिल पे पत्थर रख के बोझ रख के वाले स्टूडेंट मुझे नहीं चाहिए. मैं बड़ा वाइब्रेशन वाला हूँ. वाइब्रेशन जहाँ मैच नहीं करता जी नहीं, आप मत आइए. आप वो सीखिए जो आपका मन करता है. अगर किसी को चाहिए कि नहीं यार मुझे राइटिंग में ना ये क्लॉजेज होते हैं, अखबार में ना ये घुमावदार सेंटेंस समझ में नहीं आते, उनके लिए क्लास है. अब क्या अखबार वाले को फोन करके बोलेंगे एक्सक्यूज मी यू नो आई थिंक यू शुड चेंज द पैटर्न योर राइटिंग एंड ऑल, लाइक यू शुड पुट सम यू नो वेरी बेसिक एंड स्मॉल सेंटेंस. आई थिंक कैन यू से दिस टू अखबार वाला? You cannot. No, sir, never. You know? So try to understand. अब जैसे मैं कह रहा हूँ, try to understand what I'm saying. ये clause है कि नहीं है? Yes, sir. Yes, sir. It's a noun clause. Okay. So now I'm going to show you something. एक किताब का एक cutting है, दिखाता हूँ आपको. रुकिए. Just look at here. And से जुड़कर, जिनको हिंदी नहीं आती समझ में, मैं हिंदी पढ़ के बता रहा हूँ. And से जुड़कर दो एंटीसीडेंट, एंटीसीडेंट मतलब दो सब्जेक्ट का प्रयोग हो जिनमें एक मनुष्य, ध्यान दो क्या लिखा हुआ, एक मनुष्य. मनुष्य मतलब एक ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग. हाँ, दूसरा जानवर या वस्तु, एनिमल्स और थिंग्स के लिए हो. तो इसके बाद रिलेटिव प्रोनाउन क्या लिखा है? दैट का प्रयोग होता है. दैट का प्रयोग होता है. क्या नहीं होता है? नहीं है. एग्जाम्पल मना किया गया. द मैन एंड हिज डॉग लिखा है, आदमी और उसका कुतवा लिखा है ना. दैट आई सॉ यस्टरडे हैव बीन किडनैप्ड लिखा है ना, कि वो आदमी और एक कुत्ता जिसको मैंने देखा, ये सब्जेक्ट वाला है, जिसको मैंने देखा कल वो किडनैप हो गया. अब कह रहा है कि अगर आप यहाँ हु लगा दोगे, हुम लगा दोगे, विच लगा दोगे तो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा. गलत हो जाएगा. तो ये सबूत काफी नहीं है.
एक तो आपको सोचना चाहिए कि अगर मैं आपको कुछ पढ़ा रहा हूँ तो सही होगा तभी पढ़ाने आऊंगा ना, मैं सोचने वाली बात है। मैं ऐसा क्यों पढ़ा दूंगा जो मार्केट में है ही नहीं, एकदम एलियन कंट्री से कहीं से आया है और मैं सिखा रहा हूँ। तो ये समझ में आ गया, अब आगे बढ़। अब बना दीजिए ने मेरा वो सेंटेंस पहले। अच्छा, आपका योर सेंटेंस है तो क्या था, द टीचर एंड उनका आम का बगीचा जो मैंने यूट्यूब पे देखा, टीचर एंड बहुत खूबसूरत लग रहा था। Mango orchard that I saw on on YouTube in a video on yeah in YouTube videos हैं so in yes ये on YouTube में क्या यहाँ पे जब मैंने on on radio हमने वो sentence किया था on radio। अरे तो on मैं लगा तो रहा था यार, मैं video के चक्कर में इन कर रहा हूँ, क्या चाह रही आप? वही ना सर। अरे मैडम आप खुश रहिए, आई saw on YouTube आप ठीक है, थैंक यू सर। कंफ्यूजमेंट करते हैं ना सर। आगे क्या हुआ, आगे क्या हुआ? आगे जो मैंने देखा तो वो बहुत खूबसूरत लग रहे थे। So that I saw on YouTube looked so beautiful, huh? Yes. सर जैसे इसको ing सर ये जैसे पास्ट में बनाना कि लग रहे थे तो सर इसमें लुक जी लगाएंगे? लुक किसी भी कंटीन्यूअस में लुकिंग नहीं होगा मैडम जी। नो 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 सर, मैं बोल रही हूँ जैसे लग रहे हैं, नहीं सर लग रहे थे के लिए पूछ रही हूँ। टाइपिंग एरर, लुक सो अल्लूरिंग। अल्लूरिंग नो सर, सॉरी ये बोल रहे हैं कि लग रहे थे जैसे को लग रहे हैं कि कंटिन्यूटी है, पास्ट कंटिन्यूटी है। नो नो मैंने पास्ट की बात की, मतलब सर लुक्स लगा रहे थे ना, इससे थोड़ा मुझे वो लुक्स लगा रहे थे उसके लिए लुक्स लगाए यार। लगा नहीं रहे थे, टाइपिंग एरर था, मैं लगा दूंगा लुक्स, पागल मैं ही सिखा रहा हूं, मैं ही गलत लगा दूंगा टाइप। इंसान टाइप कर रहा है, एक आध इधर से उधर लेटर हो सकता है ना। चलिए ये समझ में आ रहा है ना कि हम यहाँ पर दैट लगा रहे हैं। तो अब जैसा मैंने कहा, एज आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू स्ट्रक्चर्स, दैट प्लस वर्ब वेयर वी हैव ऑलरेडी सीन एंड अनदर इज दैट प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब। तो ये जो एग्जांपल है वो वाला था, दैट प्लस सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट देखो। यस फिर मैं ऐसे बोलूं, आई से कि सोनू और उसका घर जिसको मैं पसंद करता हूँ, सोनू को भी पसंद करता हूँ, उसके घर को भी पसंद, घर को भी, घर जिसको मैं पसंद, घर को भी पसंद करता हूँ। यस सर, वो दोनों, वो दोनों लग्जरी दिखते हैं, यू नो लग्जरियस दिखते हैं, बहुत लुक लग्जरियस। सोनू एंड हिज हाउस आर लाइक्ड बाय मी, सोनू एंड हिज हाउस यस वेरी लग्जरियस, मैं पसंद करता हूँ, that I like, that I like, look, दिखते हैं ना, look, look, look luxurious, both look luxurious, spelling पे ध्यान दीजिएगा भाई, typing है, ठीक है, कल क्या तो सर ने तो यही लिख दिया, look luxurious, बस हो गया, दोनों दिखते हैं, तो कहाँ पे है, where is your adjective clause? That I like, that's it, simple. That I like. Small, small information. Sir, can we say like, I like Sonu and his house, that look luxurious? Yeah. Okay, sir. Can say, I like Nisha and her. And her toy. मालू, खिलौना। I like Nisha and her toy. मुझे निशा ही पसंद है और उनका खिलौना है, कोई भी मालू, कोई गन है या कुछ, कोई भी टॉय है। Now,
आई वॉन्ट टू गिव वन इन्फॉर्मेशन अबाउट बोथ, एक ऐसी इन्फॉर्मेशन जो दोनों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है ना, आई लाइक निशा एंड हर जो हमेशा शोर मचाते हैं, इनका खिलौना भी शोर मचाता है और निशा भी शोर मचाती है, तो क्या बोलूंगा दैट दैट तो आई थिंक अब तक की बात समझ में आ गई कि एक इंसान होना चाहिए और एक कोई ना कोई जानवर या चीज समान। यस सर। ओके। नाउ यस्टरडे आई मस्ट हैव टोल्ड यू कि दैट मत सीखो, कंफ्यूजिंग है, जरूर मैंने कुछ ना कुछ ऐसा कहा तो जरूर होगा। नो सर, मजेदार है। यस सर, बोले अच्छा है, बट सर वी वोंट डन दिस सर, समझ में आया। ये है कि अगर मैं हम आई ऑलवेज टीच दिस ऑन व्यूअर्स डिमांड, अगर डिमांड करते तभी पढ़ाते। नो सर, ये बहुत अच्छा है। नेक्स्ट पॉइंट है गाइस, नेक्स्ट पॉइंट इज सुपरलेटिव डिग्री। हैव यू एवर हर्ड अबाउट सुपरलेटिव? यस सर। यस सर, यस सर, यस उसमें द लगा रहता है, ये तो पता है। यस सर। नाउ अब रूल कहता है, रूल सेज दैट इफ देयर इज अ सुपरलेटिव डिग्री, सपोज you want to give a piece of information about a superlative degree, then you should use that as a relative word. The most ब्यूटिफुल गर्ल, सबसे खूबसूरत लड़की जो रोज मुझसे मिलती है वो मेरी पड़ोस है। अब जो रोज मुझसे मिलती है, that means मेरी पड़ोस है। अब आपका मन बदन जहन कुछ भी नहीं मानेगा, बोलेगा भाई दैट ये तो इंसान है, या तो हु लगाओ, आपका मन वो करेगा। बट रूल कहते हैं कि अगर वो सुपरलेटिव है, चाहे वो लड़की हो, लड़का हो, आदमी हो, जानवर, कुछ भी, सुपरलेटिव डिग्री लगा दिया तो उसके साथ क्या लगाना है, दैट लगा। आई डिडंट नो दिस रूल। हां देखिए, खतरनाक रूल है ना। यस आई डिडंट नो। तो यहाँ पे जैसे किसी का मन नहीं मान रहा, वो कह रहा है यार हम पागल, हम लड़की के साथ हु लगाते आ रहे हैं, दैट लगवा रहा है, तो आप हु लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पेपर में मत लगाइए, परीक्षा मत लगाइए। स्पोकन इंग्लिश में अगर आपको आदत है तो कौन आपको पकड़ लेगा? जैसे आप गर्ल को लड़की समझ करके हु लगा रहे हो, दुनिया भी वैसे लड़की समझेगी उसको कि यार ये तो इंसान है ना? किसको पता है कि ओ माय गॉड, बहुत वेरी फ्यू पीपल माइट नो दैट ओके दिस इज द रूल रिलेटेड टू सुपरलेटिव डिग्री एंड रिलेटिव प्रोनाउन, यू नो, वेरी फ्यू पीपल माइट नो। यस सर। सो हियर आई एम नॉट forcing you to use who or that or what, यहाँ आपको जो अच्छा लगता है use कीजिए, but ये rule था मैंने बता दिया। If I say कि this is the best recipe, this is the best recipe जो मैं तुम्हें सिखाना चाहती हूँ, That I want to learn. मैंने विच लगाया है, ना कुछ लगाया है। That. तो यहाँ इंसान है तब भी that, और यहाँ रेसिपी है तब भी that. देखो, है कि नहीं? Yes sir. Because of what? Because of the superlative degree. Superlative degree. है कि नहीं? See this. कुछ लिखा है?
यस सर सुपरलेटिव डिग्री के बाद दैट का प्रयोग होता सुपरलेटिव डिग्री के बाद दैट का प्रयोग होता है किसका नहीं होता है होता है विच का प्रयोग नहीं विच का यूज नहीं होता इसलिए लिखा है कि मिस्टर मिश्रा is the most laborious man जिनको मैं जानता हूँ that I know अगर यहाँ whom लगा दिया देखो क्या हो गया गलत हो गया इंसान के लिए तो whom लगता है बट यहाँ पर देखो इंसान ही है ये बट that लगा है क्योंकि वो superlative तो अगर आप पेपर दे रहे हो तब तो आपका नंबर कट गया लेकिन अगर आप आम जिंदगी में कौन पकड़ रहा है आपको कोई नहीं पकड़ रहा तो मैं तो आपको दोनों बातें कह रहा हूँ I am not telling you कि नहीं अब तो चंदन सिंह ने कह दिया तो यही यूज करो I am not saying that. आप सीखना चाहते थे तो मैं कैसे आपको वो बात ना बताऊं जो होता है बताना फर्ज है ना मेरा yes, बता रहा हूं आपको कि हाँ yes, भाई ये बात कैसे ना बता? आप तो गलत हो ही नहीं सकते मतलब इस जो जो मैं चीज मैं जानता हूं वो मैं अगर पढ़ा रहा हूं तो एक अंडरस्टूड है कि मैं गलत मतलब क्यों ही पढ़ाऊं कोई भी टीचर गलत क्यों पढ़ा सकता है मतलब क्यों पढ़ाएगा या तो जानता नहीं है या तो अनर्गल बातें कर रहा है तो अनर्गल बोल रहा है तब तो कुछ भी बोल देगा लेकिन अगर वो बहुत दिनों से पढ़ा रहा है और ये सब जान रहा है तो अपनी तो सही बात ही बताएगा ना अनर्गल अनर्गल गाइस अनरियल अनर्गल मतलब कुछ भी बात बोलना मान लो कि किसी को अनयूजुअल हाँ किसी को नाउन क्लॉज आता नहीं है और बच्चों के सामने उल्टा पुल्टा कुछ भी उनको समझाने के लिए झूठ मूठ बोल दिया right. है ना yes, बच्चा बेचारा उसको तो और नहीं पता जब टीचरे को नहीं पता तो बच्चों क्या पता है अब बच्चा हाँ हूँ करके क्या yes, वो लगाया हाँ हूँ करके छोड़ दिया तो फिर यहाँ टीचर गलत है कि उसे नहीं पता है लेकिन वो पता है और आपको कैसे पता चलेगा कि पता है टीचर जो आपको पढ़ा रहा है अब आपके पास आज के जमाने में चैट जीपीटी गूगल फलाना टूल चिलाना टूल सब है ना भाई जस्टिफाई करने के लिए जाइए ढूंढिए दूध का दूध और पानी का पानी yes, आइए तो ये सबूत मैंने आपको दिखा दिया तो आप यूज कर सकते हो चाहो अब एक और ज्यादा परेशान नहीं करूंगा एक और देख लीजिए अच्छा अगर मैं अपनी बात बोलूं तो मैं 100% यूज करता हूँ दैट का जहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट होती है जब मैं बात करता हूँ इंग्लिश में मैं यूज करता हूँ जैसे अभी एक सेंटेंस आपने सुना होगा कि अगर मैं राजा होता तो ग्रामर कहता है कि इफ आई वर अ किंग ग्रामर ये कहता है मैं तुम्हारी yes, हेल्प करता आई वुड हेल्प यू आई वुड हेल्प यू फॉरेन कंट्री में लोग इसको ऐसे बोलते इफ आई वॉज अ किंग I would help you. अब तो मैं अब इसको स्पोकन में तो मना नहीं करता हूँ लेकिन इंडिया के अंदर आप किसी पेपर में ये वॉज करके दिखा दो आपका नंबर ना कटे तो बताओ 100% कटेगा कटना ही कटना है क्योंकि पूरे ग्रामर में ग्रामर भी अंग्रेजों ने लिखी है ब्रिटिश वाले की बात कर रहा हूँ पूरे ग्रामर में लिखा है कि जो कंडीशनल है उसके लिए किसका इस्तेमाल करोगे स्टेट ऑफ बींग में वर का इस्तेमाल है ना लेकिन yes. एक से एक बॉलीवुड स्टार है जो बोलने में वॉज लगाते हैं मतलब कि जहाँ आई है वो लगाते हैं तो मैं स्पोकन में तो आई वाज बोल देते हैं सर आई वाज बोल देते हैं लेकिन तो मैं इसको मना नहीं करता जहाँ पे चल रहा है मैं ये भी कहता हूँ कि चल रहा है लेकिन मैं ये भी तो कहता हूँ कि पेपर में नंबर कटेगा उसके बाद आपके ऊपर है जो मर्जी है बोलो भाई लेकिन जब मैं बोलता हूँ ना इंग्लिश में तो मैं वर ही बोलता हूँ कि अगर मैं तुम्हारा दोस्त होता तो मैं इसको इफ आई वर योर फ्रेंड ही बोलूंगा पता नहीं आप कैसे बोलते होंगे आई डोंट नो बट मैं तो वर ही बोलूं आप लोग क्या बोलते हो आज तक बोला ही नहीं सब वर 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 ही बोलते थे ओके ऐसे मैं आज भी बोल यस चलिए आगे बढ़ते हैं इफ आई वर एट योर प्लेस नेक्स्ट पॉइंट है गाइस नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि जैसे कभी आपको समथिंग बोलना पड़े समथिंग कभी बोलना पड़े नथिंग एनीथिंग एवरीथिंग कभी बोलना पड़े ऑल तो इनके बाद आप दैट लगाना
कैसे? आई हैव एवरीथिंग, मेरे पास हर वो चीज है जो तुम्हें चाहिए, जो तुम्हें चाहिए. That you want. तो देखो everything और मैंने यहाँ पर क्या लगाया that. अगर मैं कहूँ I have everything which you want, क्योंकि आप लोग which ही बोलने वालों में से हो, अब which बोलते होंगे. Yes sir. ये गलत है. Okay sir. मैं खुद जब इंग्लिश में बोलता हूँ मैं that बोलता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि यही सत्य है और ये बड़े बड़े स्टार लोग that ही बोलते हैं. वो पता नहीं ग्रामर पढ़े नहीं पढ़े पर अंग्रेजी करेक्ट बोलते हैं वो. जैसे टेल मी समथिंग जो तुम्हें गुस्सा दिलाता है. देखो समथिंग है और मैंने यहाँ पर दैट. Yes, sir. मैं कहता हूँ all, वो सारी की सारी चीजें जो चमकती है. All that glitters. Yes, all that glitters. Is not good. Yes, sir. All the pens जो तुम खरीद कर लाए हो बेकार है. That you have purchased. That you have purchased. वैसे बहुत सारे हैं, अभी तो ऐसे ऐसे रूल है जो मैं अब नहीं बताना चाहता हूँ क्योंकि वो कहोगे कि इससे अच्छा दैट नहीं सीखते अच्छा होता. तो प्लीज बता दीजिए सर, क्योंकि मुझे सर सुपरलेटिव में ये सेंटेंस कैसे बनाएंगे. हाँ जैसे एक बहुत सुंदर साड़ी कल मैंने मॉल में से खरीदी, द मोस्ट ब्यूटीफुल साड़ी दैट परचेज फ्रॉम मॉल. यस दैट आई परचेज फ्रॉम मॉल. आगे कुछ बोलना पड़ेगा, अधूरा नहीं छोड़ सकते, या दिस करना पड़ेगा, या तो ऐसे बोलना पड़ेगा दिस इज द मोस्ट ब्यूटीफुल साड़ी जो मैंने मॉल से खरीदी, दैट आई बॉट फ्रॉम द मॉल. अगर मैं ऐसे कहता हूँ कि द ब्यूटीफुल साड़ी दैट आई परचेज फ्रॉम द मॉल, अब आगे कुछ बोलना पड़ेगा ना, तो अधूरा लग रहा है. नहीं यस सर इज वेरी ब्यूटीफुल. वेरी एक्सपेंसिव साड़ी है, हलवा है. सर बाकी दैट के वो भी टाइप सिखाइए ना सर. ठीक है बाकी मैं लिस्ट दिखा देता हूँ कि वहाँ वहाँ यूज होता है तो दैट लगता है, उस पर मैं अब लेक्चर नहीं दे सकता, मैं बस लिस्ट दिखा रहा हूँ. ठीक है कोई कुछ नहीं बोल सर, कोई कुछ नहीं बोल. बाकी जो है वो इतने सारे हैं, इनमें से खुद एक पढ़ लीजिएगा. एवरीथिंग तो मैंने बता दिया ना, नथिंग बता दिया, यहाँ पर क्या लिखा है द ओनली, एनी, ऑल बता दिया. देखो एवरी वन, नो नॉट, नन, नोबडी, मच, लिटिल, द सेम, द फ्यू, बहुत सारे हैं. इनके बाद किसका इस्तेमाल होता है, That का प्रयोग. तो ये सब वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना आम जिंदगी में चलता है, मैंने आपको बता दिया. जैसे everything, nothing वाले पे तो पक्का that लगाओ, पूरा पूरा बॉलीवुड स्टार ऐसे बोलता है. जैसे अगर मैं कहता हूँ उसमें गलती से विच मत लगाना, बाकी जगह माफ भी कर दूंगा मैं, तू माफ करने वाला कौन होता है ऐसा. No, sir, you are. मैंने कहा कि भाई देखो यार आई हैव नथिंग, मेरे पास कुछ नहीं है जो मैं तुम्हें दे सकूं, जो आई कैन गिव यू. सर कैन वी से आई एम द ओनली वन दैट कैन हेल्प यू. यस ये सब है एग्जांपल में है. शी इज द ओनली गर्ल दैट टेल्स मी आई लव यू डेली, बहुत सारी चीज. मैं कहता हूँ
I love you daily. Yes, रोज ही कहती है. अब मैं कहता हूँ there is nothing, कुछ भी नहीं है जो तुम्हें harm करेगा. इतने सारे इंटरव्यूज देखे हैं बॉलीवुड स्टार्स के, वो दैट ही बोलते हैं. जैसे अभी मैं आपको एक भेजता हूँ समथिंग के साथ, करण जौहर ने दैट बोला, अभी भेजता हूँ. यू आर ओनली